तो यदि आप अपने पेट को बार बार नहला रहे हो तो ये इनके साथ बहुत गलत कर रहे हो। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने पेट, पपी या डॉग को कब और कैसे नहलाना चाहिए। आपको अपने पेट को तब तक नहीं नहलाना है जब तक कि वो 2 से 3 महीने का नहीं हो जाता। तब तक आपको सिंपली इसे ड्राई शैम्पू से या फिर वाइप से क्लीन करना है। और साथ साथ जैसे ही आपका पपी 2 से 3 महीने का हो जाता है, इसे मंथ में 1 या 2 बार ही नहलाना है, डेली नहीं नहलाना। और साथ ही साथ इनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो इसलिए हमें कोई भी शैम्पू का यूज़ नहीं करना। स्पेसिफिकली इनके लिए जो शैम्पू आता है वही हमें यूज़ करना है। नॉर्मली लोग करते क्या है, कोई भी शैम्पू जिससे हम नहला रहे हैं उसी से इसको नहला देते हैं, तो ये बिल्कुल भी रॉन्ग है। इस तरह की और टिप्स के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं।